ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਆਈਡੀਪੀ ਸਟੱਡੀ ਅਬਰੋਡ ਐਕਸਪਰਟ ਟਾਕ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਔਰ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਲਈ ਜੋ ਕਿ ਯੂਕੇ ਜਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਖਾਸ ਐਕਸਪਰਟ ਸਾਡੇ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਸੋ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਮਿਤ ਚਤੁਰਵੇਦੀ ਜੀ ਦਾ ਜੋ ਕਿ ਐਸੋਸੀਏਟ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਨੇ ਕਲਾਇੰਟ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆਈਡੀਪੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਆ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਔਰ ਕੰਚਨ ਬੇਦੀ ਜੋ ਕਿ ਕਰੰਟਲੀ ਵਰਕਿੰਗ ਐਜ਼ ਹੈੱਡ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਸੋ ਆਪਣੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਕਿ ਆਈਡੀਪੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਇਨਫੋਰਮੇਟਿਵ ਸੀ ਸਾਡੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਉਸ ਤੋਂ ਮਿਲੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸੋ ਅਮਿਤ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਆ ਜਨਵਰੀ ਇਨਟੇਕ ਲਈ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਯੈਸ ਜਨਵਰੀ ਇਨਟੇਕ ਜੋ ਹੈ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਵਿਲ ਸਟਾਰਟ ਨਾਓ ਇਨ ਦ ਮੰਥ ਆਫ ਸੈਪਟੈਂਬਰ ਓਕੇ ਐਂਡ ਸੈਪਟੈਂਬਰ ਇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਟਾਈਮ ਟੂ ਸਟਾਰਟ ਨਾਟ ਜਸਟ ਫੋਰ ਦ ਜਨਵਰੀ ਇਨਟੇਕ बट जो आगे आने वाले इंटेक्स हैं विच आर फॉर द मंथ ऑफ मे एंड देन द फॉल इंटेक विच इज सेप्टेम्बर 2022 इंटेक स्टूडेंट्स कैन मेक एप्लीकेशन सो टेक्निकली व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज स्टूडेंट्स हु आर अप्लाइंग टू यूके कैन मेक एप्लीकेशंस अ ईयर इन एडवांस ओके ऑफकोर्स जैसा आपने पूछा अभी जनवरी इंटेक आएगा जो नेक्स्ट इंटेक बड़ा होगा हमारा एंड आई एम हैप्पी टू टेल एवरी वन स्पेशली फॉर आर स्टूडेंट्स दैट वी हैव गॉट ओवर 50 यूके यूनिवर्सिटीज हु आर ऑफरिंग इनटेक्स इन जनवरी So please take advantage of this opportunity and you know you must apply for UK institution come into IDP and take the services bilkul so is to alawa kya jo post study work visa hai wo indian students ke liye available hai as well bilkul available hai sir jo students abhi september 2021 mein ja rahe hain ya jo students january 2022 mein jayenge unke liye post study work visa rights available hain and every student who is going there has a right to explore work opportunities for next 2 years so they can be there in UK for 2 years of a duration where they can look for opportunities and the best part at the moment is that this opportunity is without a sponsor so that's okay. a great thing at the moment which government of UK has introduced for students okay so Kanchan kyunki bahut important hai post study work visa students ke liye so what are the timelines is nu apply karan de liye timelines jehde students september 2021 liye courses liye ja rahe hai या जनवरी 2022 ले जा रहे हैं वो सारे स्टूडेंट्स वंस दे कंप्लीट द कोर्स दे ऑल आर एलिजिबल टू अप्लाई फॉर पोस्ट स्टडी वर्क परमिट एज अमित हैज ऑलरेडी टोल्ड अबाउट दैट दैट द स्टूडेंट्स डोंट नीड एनी स्पॉन्सर एट दिस टाइम एक चीज़ है जी स्टूडेंट लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जी ध्यान रखनी है बिफोर देयर वीज़ा एक्सपायर दे शुड अप्लाई फॉर देयर वर्क परमिट ओके So that's very important. Yes, that's very important. जी बिल्कुल इस वेले अमित क्योंकि हालात कोविड के चलते हूँ बहुत ही चेंज सिनारियो है इस वेले सो जो स्टूडेंट्स यूके ट्रैवल नहीं कर पा रहे ने क्या वो एलिजिबल ने टू अप्लाई फॉर GIR बिल्कुल जिन लोगों ने स्टूडेंट और जिन स्टूडेंट्स ने खासकर एनरोल कर लिया है प्रोग्राम्स के लिए और वो ट्रैवल नहीं कर पाए यूके में गवर्नमेंट ऑफ यूके हैज गिवन द प्रोविजन विद टाइमलाइंस डिफाइंड दैट दे कैन अप्लाई बाय अ सर्टेन टाइम डिपेंडिंग ऑन द इनटेक ओके सो जिन लोगों का इनटेक लास्ट ईयर जनवरी था दे हैड टाइमलाइंस टिल सितंबर 2021 टू गो इन यूके एंड यूज द फैसिलिटीज ऑफ वेरियस GIR रूट्स ओके लाइकवाइज दोज हु आर नॉट एबल टू ट्रैवल नाउ दे हैव गॉट अ न्यू विंडो एंड दे कैन ट्रैवल टू यूके बिकॉज ऑफ व्हाटएवर रीजन सो इफ समवन इज फियरिंग यू नो दैट दे कैन नॉट ट्रैवल अराउंड द कोविड टाइम्स व्हेनेवर दे थिंक दे आर कंफर्टेबल दे ट्रैवल टिल लेट एंड देन टेक द एडवांटेजेस ऑफ द GIR ओके सुकंचन जिहड़े स्टूडेंट्स उत्थे ने ऑन कैंपस ऑफ कैंपस अकोमोडेशंस क्या इजीली अवेलेबल ने यूके च क्योंकि ये बड़ा वड्डा कंसर्न रहिंदा स्टूडेंट्स लई यूके दे विच बोथ ऑप्शंस बड़े इजीली अवेलेबल हैगे थोड़ा जिहा स्टूडेंट्स दा कंसर्न आई थिंक इस करके हैगा बिकॉज ऑफ द कोविड सिचुएशन ऑल्सो बट ऑन कैंपस ऑफ कैंपस दोनों ऑप्शंस हैगे स्टूडेंट्स लई
अगर आप गल करिए देर आर लाइक शेयरिंग बेसिस से ऑप्शन है स्टूडेंट्स लिए स्टूडियो अपार्टमेंट्स है जिन्होंने स्टूडेंट्स को काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ भी दी जाए अगर आप गल करिए वाईफाई ऑप्शन इज देयर लॉन्ड्री ऑप्शन इज देयर लाइक किचन इक्विपमेंट ऑप्शन इज ऑलसो देयर सो इट इज़ ईजीली अवेलेबल बाकी स्टूडेंट्स अपना यूनिवर्सिटी की वैबसाइट पर भी चैक कर सकते हैं जिस तरह की भी अकोमोडेशन देख रहे हैं ओके जस्ट टू ऐड टू व्हाट कंचन हैज सेड व्हाट इज पॉपुलरली नोन इन यूके इज हॉल्स ऑफ रेजिडेंस अच्छा सो जब स्टूडेंट जाता है या जाने से पहले यहाँ से सब लोग बुक कर लेते हैं एक चीज़ जो इम्पॉर्टेंट है जो स्टूडेंट फर्स्ट टाइम जा रहा है फर्स्ट ईयर एजुकेशन के लिए इंस्टीट्यूशंस को प्रेफरेंस देते हैं कंसिडरिंग कि भाई कोई बाहर से पहली बार आ रहा है नया है कंट्री में सो दे आर गिवन प्रेफरेंस टू लिव ऑन कैंपस सो जो हॉल्स ऑफ रेजिडेंस हैं दे ट्राई टू अकोमोडेट इंटरनेशनल स्टूडेंट्स ऑन प्रायोरिटी बेसिस सो ये स्टूडेंट्स जो हमारे इंडिया से जा रहे हैं पहली बार जा रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दे शुड फील कम्फर्टेबल बुक इन एडवांस and then travel to UK so they are absolutely comfortable when they arrive into a new country okay so Amit jis tarah de naal bahut sare students hunde ne kai var unna di education de vich gap aa janda hai for various reasons right. so kuch years da vi gap aanda hai so kya oh students ajhe eligible ne to apply well students who have a gap if they are working say someone has done a graduation uske baad koi 1 saal 2 saal 3 saal kaam karta hai and for various reasons koi kaam karna chahta hai That is perfectly fine if you justify that working. Okay. You should have proper documents, appointment letter, and उस तरह के जो कागज मिलते हैं किसी कहीं भी काम job करते हैं salary slips and everything else. Right. If you are able to establish what you were doing, then it's perfectly fine and acceptable. मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि students जो लोग properly काम करें किसी structured organization system में if they have worked for 3 years, that experience will be valued with the application. So जो student जब apply करता है and they write an SOP, statement of purpose जिसे बोलते हैं जब उसमें mention करते हैं कि हमने ये काम किया है ये सीखा है it has given an additional weightage okay. you know so application becomes more valuable for the university to consider okay so is in all ek AVV apne darshakan nu assi dikha lena jo UK de vich tware programs nal related AVV hai us te vekh nazar pa lena IDP स्टडी अब्रॉड एक्सपर्ट टॉक सीरीज दे विच साडी डिस्कशन लगातार जारी है एक बार फिर असी गल करदे आ कंचन दे नाल कंचन जिहड़े स्टूडेंट्स उत्थे इस वेले जा रहे ने एक हुण जरूरी हो गया कि क्वारंटीन दे विच रहना पएगा सो इस नूं लैके क्या क्या रूल्स ने जिहड़े स्टूडेंट्स इंडिया तो जा रहे ने इस वेले That's a good question. सब तो पहला स्टूडेंट्स नूं जाण तो पहला अपना कोविड टेस्ट कराना पएगा 72 आवर्स पहला जाण तो पहला ते उहदी रिपोर्ट नैगेटिव होनी चाहीदी है उस तो बाद क्वारंटाइन तो बाद स्टूडेंट नू अपना फिर तो कोविड टेस्ट कराना पएगा जिहड़ा कि सैकेंड ते एट्थ डे हुंदा ओके ते आफ्टर दैट वंस देयर रिपोर्ट इज नेगेटिव स्टूडेंट्स अपना ईजीली यूके विच रह सकते हैं देयर इज नो प्रॉब्लम ओके दैट्स रियली इंपॉर्टेंट क्योंकि इस वेले जिहड़े ट्रैवल कर रहे ने उनां लई ए चीज़ां क्लियर होनियां बहुत जरूरी ने बस एक चीज का ध्यान रखना स्टूडेंट्स को जो कंचन ने बोला जस्ट वांट टू ऐड कि अगर आप इंग्लैंड जा रहे हैं यू हैव टू बी केयरफुल अगर आप अपार्ट फ्रॉम इंग्लैंड कहीं और जा रहे हैं जैसे मैंने पहले भी एक बार कहा था कि यूके इज मेड अप ऑफ 4 कंट्रीज सो इंग्लैंड नॉर्दर्न आयरलैंड वेल्स एंड स्कॉटलैंड सो अगर आप कहीं भी बाकी 3 जगह जा रहे हैं जहाँ पे आपकी यूनिवर्सिटी है यू हैव टू अप्लाई और कंसिडर द रूल्स एज एप्लीकेबल इन दोज रीजन्स और कंट्रीज ओके सो इंडिया इज एन एम्बर लिस्ट फॉर इंग्लैंड ओके सो यू हैव टू बी रियल केयरफुल व्हेन यू आर ट्रैवलिंग ओके सो केडी तुसी जगह ते जा रहे हो उस दे नाल थोड़ा जरूरी ज्यादा ध्यान एंड एडिंग ऑन दैट बाकी सारी इंफॉर्मेशन स्टूडेंट्स अपने इमिग्रेशन दी वेबसाइट ते भी चेक कर सकते हैं ओके दैट्स रियली गुड सो अमित इज आईएलटीएस रियली मैंडेटरी एंड इंपॉर्टेंट फॉर स्टूडेंट जिहड़े की यूके अप्लाई करना चाह रहे ने नहीं देखिए आईएलटीएस मैंडेटरी तो नहीं है स्टूडेंट एप्लीकेशंस के साथ में या
यूके यूनिवर्सिटी ने मैंडेटरी तो नहीं कर रखा हर एप्लीकेशन साथ में, लेकिन मेरा सजेशन हमेशा ये होता है कि अगर आप यूके या कहीं बाहर पढ़ने जा रहे हैं, यू शुड हैव अ वैलिड आइल्स स्कोर विच इज़ हैविंग अ वेरी डिसेंट वैलिडिटी, क्योंकि सिर्फ आपको पढ़ना ही नहीं है, आप कल कुछ काम ढूंढेंगे, नौकरी ढूंढेंगे, कुछ करना चाहेंगे, उस समय पे आपको आइल्स स्कोर की काफ़ी ज़रूरत पड़ेगी. Okay. आपका एम्प्लॉयर आपसे पूछ सकता है एंड दैट विल बी वेरी वेरी वैल्यूएबल. ओके. एंड दूसरी चीज़ ये है कि यू आर कॉन्फिडेंट बिफोर यू ट्रैवल व्हेन यू हैव अ वैलिड आइल्स स्कोर. राइट. यू नो वेयर यू स्टैंड. एंड थर्ड थिंग विच इज़ इम्पॉर्टेंट टू से टुडे इज टुडे इन इंडिया IDP is the owner of IELTS in administration. So please come into IDP offices, avail these services of IDP. We are the sole distributor of IELTS now. Right. So please take these services and you will be benefited if you have a valid IELTS score. Okay. When you travel to UK for education, and of course, as I said, when you look for other opportunities to work and explore, it will be a great help. So Amit, kya UK universities IELTS no waive off kar diya ne, aur je kar diya ne ta kis basis the? हाँ जी, यूके यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो आइल्स का एग्ज़ाम वेव ऑफ करती हैं, और वो इसलिए भी करती हैं, या तो स्टूडेंट का एक स्कोर्स अच्छे हैं क्लास टेंथ या क्लास ट्वेल्थ में, उसके बेसिस पे दे एनालाइज द इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स एंड दे एग्जेम्प्ट यू फ्रॉम आइल्स. टू, देर आर मेनी इंस्टीट्यूशंस हु हैव गॉट देयर ओन असेसमेंट टेस्ट फॉर इंग्लिश एंड दे डू देयर ओन असेसमेंट विच इज़ कंसिडर्ड एट पार. यूके वीआई एक्सेप्ट दोज स्कोर्स एंड देन ऑफ कोर्स दे कैन गो एंड परस्यू एजुकेशन. एंड आई थिंक In my opinion, if you take IELTS is a good way if you have a valid score to travel to UK, because aaj aap padhne ja rahe hain, tomorrow when you explore work opportunities, employer may ask you for an IELTS score. Okay. So it is good if you have a valid IELTS score before you travel. It serves both the purposes. So gal hun je scholarship options di kariye the, Indian students liye ki kuch options ne if they want to go for scholarship? Plenty. I must say the kind of interest we have seen in the destination over the years, the number of scholarships have grown over the years. Okay. And जैसे जैसे अभी business या I should say student का interest बढ़ रहा है इस दिशा में, जहाँ हम देख रहे हैं UK जाने वाले बच्चे बहुत बढ़ गए हैं, scholarships भी उसी तरह से बढ़ रही हैं. Right. तो बहुत तरह के scholarships हैं, कुछ trusts जो हैं वो manage करते हैं, कुछ governments manage करती हैं, Shivling scholarships हैं या कोई और trust की scholarship हैं, where you get a very high value of scholarship. इंस्टीट्यूशनल स्कॉलरशिप अवेलेबल है जहाँ पे आपको 2000 पाउंड, 4000 पाउंड, 7000 पाउंड उस तरह की स्कॉलरशिप मिलती है. Okay. जो बच्चे अंडरग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए जा रहे हैं, उनको किसी को एक साल की स्कॉलरशिप मिलती है, किसी को 3 साल के लिए स्कॉलरशिप मिलती है. सो इट्स ऑल वेरी अ वेरी वाइड चॉइस ऑफ स्कॉलरशिप्स अवेलेबल अक्रॉस इंस्टीट्यूशंस, अक्रॉस प्रोग्राम्स. मेरा सजेशन यही है कि आप अपनी जो आपकी काबिलियत कहेंगे उसको, या जो आपका अभी स्कोर है उसको इवैल्यूएट करें, एक एक्सपर्ट काउंसलिंग के लिए कंसल्ट करें. राइट. एंड देन व्हेन यू आर मेकिंग एन एप्लीकेशन, डू टॉक अबाउट व्हाट यू आर एलिजिबल फॉर इन टर्म्स ऑफ अ स्कॉलरशिप. ओके. सो प्लीज एनालाइज ऑल दैट एंड देन यू मस्ट गेट इन्फॉर्मेशन, मेक एन एप्लीकेशन फॉर स्कॉलरशिप एंड टेक एडवांटेज ऑफ व्हाट इज अवेलेबल. ओके. बिकॉज आई कैन टेल यू स्कॉलरशिप कैन बी अवेलेबल एनीथिंग बिटवीन 1500 pounds टू अप टिल 20,000 pounds. ओके. So that can be help in any ways. Jinni vi scholarship mile, par sahi platform aur IDP, I think is de vich students di kafi zyada guidance usnu lagatar dinda hai. So counseling bahut zaruri hai. Jo aapko sahi counseling mile, sahi guidance mile, sahi handholding mile, they can really lead you to the right choice of institution, right program, right amount of scholarship, and you go and do a great program there. Right. सो इस वेले क्योंकि जो स्टूडेंट्स जाना चाह रहे हैं, अपलाई कर रहे हैं, जो इन्हों ऑफर्स भी आ गए हैं, क्या बॉर्डर्स हूँ पूरी तरह के नाल खुले ने इस वेले इंडिया तो जा सकते हैं स्टूडेंट्स हूँ आराम नाल? हाँ, फ्रॉम इंडिया आई थिंक वी हैव 15 फ्लाइट्स अ डे एज वी स्पीक टुडे एंड ऑफ कोर्स वी विल सी नंबर ऑफ फ्लाइट्स विल इंक्रीज. सो जाने में इंडिया से कोई दिक्कत नहीं यूके तो. बहुत आराम से आपके पास अगर वीज़ा है, आप अपना टिकट बुक कराएं, आराम से जाएं वहाँ पे. क्वारंटीन रूल्स जैसा हमने आपको पहले बताया, यू फॉलो दोज रूल्स एंड होम क्वारंटीन या हॉल्स ऑफ रेजिडेंस जो आपने बुक किया है वहाँ जाके स्टे करें. एक चीज़ बहुत अच्छी है जो यूके इंस्टीट्यूशंस कर रहे हैं, दे आर प्रोवाइडिंग यू अ पिकअप फ्रॉम द एयरपोर्ट ऑल्सो. ओके. तो अगर आप इंस्टीट्यूशन को बताते हैं आप कब आ रहे हैं, जनरली हर इंस्टीट्यूशन नियरेस्ट एयरपोर्ट से आपको पिकअप प्रोवाइड करता है. यू टेक दैट सर्विस सेफली, दे विल टेक यू टू द प्लेस, बिकॉज आप किसी नई कंट्री में जा रहे हैं, किसी नए शहर में जा रहे हैं, आपको नहीं मालूम होगा, एंड इट विल सेव कॉस्ट ऑल्सो. सो यू टेक दैट सर्विस, get straight to the halls of residence where you are booked for, stay in quarantine, spend that time safely, and then be part of the larger crowd. Right.
सो कंचन साढ़े स्टूडेंट्स ब्राइट तो बहुत ने और काफ़ी उन्होंने को अपॉर्चुनिटीज़ ने, लेकिन यूके लिए यह मनिया जाता है कि क्या ये रियली कॉस्ट इफेक्टिव कंट्री है? सो उससे की कहोगे? इट्स रियली अ गुड क्वेश्चन. डेफिनेटली यूके काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव है. आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल. अगर आप गल करिए मास्टर्स प्रोग्राम की, ऑल अक्रॉस जी मास्टर्स डिग्री हैगी है 2 साल की है, राइट? यूके दे विच यही डिग्री इट्स 1 ईयर. ओके, 1 यू सेव योर टाइम एंड डेफिनेटली यू आर सेविंग योर मनी ऑल्सो. सेकेंड, अगर गल करिए, अमित हैज़ ऑल्सो एक्सप्लेन कि काफ़ी सारिया यूके दे विच स्कॉलरशिप ऑप्शन भी है, काफ़ी बर्सरी ऑप्शन है स्टूडेंट्स लिए. आई थिंक इट इज़ क्वाइट कॉस्ट इफेक्टिव फॉर द स्टूडेंट्स. ओके, जस्ट टू ऐड टू यू नो, एक एलिमेंट है व्हेन यू गो फॉर 1 ईयर मास्टर्स, ऑफ कोर्स इट इज सेड दैट यू सेव 1 ईयर, बट द अदर थिंग व्हिच पीपल फॉरगेट इज दैट यू आर वर्क रेडी विद इन अ इयर्स टाइम. तो आपने 1 साल पढ़ाई करके मास्टर्स डिग्री हासिल कर ली और अगले ही साल आप काम करने के लिए तैयार भी हैं. जो आप 2 साल में तैयारी करते, कोर्स में कॉम्प्रोमाइज नहीं है, कॉन्टेंट में कॉम्प्रोमाइज नहीं है, बट देन यू वर्क लिटिल हार्ड इन अ इयर्स टाइम एंड देन यू आर वर्क रेडी. सो यू आर सेविंग ऑन ट्यूशन फी, यू आर सेविंग ऑन लिविंग कॉस्ट एंड देन यू आर ready to earn a year before. IDP study abroad expert talk series de vich sari discussion lagatar jari ek va fer assi apne galbaat da silsila vadhanya. So Amit, jis tarah de naal bahut sare vidyarthi jo UK jana chahunde ne, kya highlight ki hai UK di jithe ki bacche opt kar sakde ne padhan de layi? Kuch cheeze maine aise pehle kaha, 1 saal ka masters degree hai, cost effective hai, aap cost save kar lete hain, you are work ready quickly. Dusra ye hai ki bahut sari cheeze humne सिस्टमेटिकली इनहेरिट की हैं व्हेन वी वर रूल्ड बाय ब्रिटिशर्स, और बहुत सारी चीज़ें अभी चल रही हैं, बहुत सारे सिस्टम्स वैसे ही हैं. सो व्हेन यू गो इन अ सिस्टम लाइक दैट, आपको उसको अडेप्ट करने में मुश्किल नहीं होती है. सो यू फाइंड सिमिलैरिटीज. बहुत सारे लीगल प्रोफेशनल्स हैं जो हम पढ़ने के लिए जाते हैं, दे फाइंड लॉट ऑफ सिमिलैरिटीज. और बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, बिजनेस मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग वगैरह के ऐसे सब्जेक्ट्स बहुत सारे हैं जो वहाँ लोग पढ़ने जाते हैं, एंड दे फाइंड लॉट ऑफ सिमिलैरिटीज इन आर सिस्टम एंड व्हाट दे स्टडी इन यूके. तो उन चीज़ों को देखते हुए इट बिकम्स अ वेरी अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन. प्लस एक बहुत इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है कि यहाँ से ट्रैवल टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है. 8 घंटे में आप पहुँच जाते हैं, घर से बहुत दूर नहीं है. अगर आप वापस आना चाहें बीच में छुट्टी के दौरान या कुछ भी, यू कैन ऑलवेज कम बैक. फूड इज़ नॉट अ चैलेंज, इंडियन फूड आराम से मिल जाता है जो लोग खाना चाहते हैं. एंड देन ऑफ कोर्स मल्टी कुजींस एज अ डेस्टिनेशन, extremely cosmopolitan destination. So you feel like, you know, you really have come to a place where you can learn a lot. Ek class ka mix jo main batana chahunga students ko apne, ki when you go to a class in a UK university, you may find some 20, 25, 30 odd nationalities. So that's a learning experience. Right. So these are the things which makes your entire experience very different, that you really want to go to a place which is so exciting, which is so different, so vibrant. And then the entire methodology of imparting teaching is also pretty exciting. And if I say so, it is so well connected with the industry. Okay. That you really learn what you'll apply when you really go and work in the market. Right. So these are the things which makes a lot of difference for students who go from India, learn there and experience. And this experience actually is for life. ओके, सो इस तो अलावा थोड़ा ये भी जानना चाहवेंगे व्यू पॉइंट के ऑन कैंपस स्टडी, फेस टू फेस स्टडी, इसका की फ़ायदा है, व्हाट इज़ योर व्यू पॉइंट ऑन दिस? देखिए, इस समय बहुत दिक्कत हो रही थी स्टूडेंट्स को कि कोरोना की वजह से दे वर नॉट एबल टू ट्रैवल. एंड ऑफ कोर्स व्हेन यू वांट टू हैव ऑन कैंपस एजुकेशन, जो एक्सपीरियंस होता है वो बहुत डिफरेंट होता है. राइट, यू लर्न फ्रॉम पीपल हु हैव कम फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज, यू लर्न फ्रॉम देयर एक्सपीरियंसेस, यू कैन रियली डिबेट ऑन लॉट ऑफ थिंग्स. वर्चुअली आप उतना डिबेट नहीं कर सकते किसी टॉपिक के ऊपर, तो वो थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस हैं. सो डेफिनेटली अ फेस टू फेस एक्सपीरियंस इज अ रिच एक्सपीरियंस व्हेन यू आर इन्वेस्टिंग फॉर योर लाइफ एंड करियर. टू, आई थिंक इट विल गिव यू अ लॉट ऑफ एक्सपोजर, बिकॉज व्हेन यू डू लाइव प्रोजेक्ट्स ऑन कैंपस, दैट्स अ ग्रेट लर्निंग एक्सपीरियंस. एंड आई थिंक यूके एज अ डेस्टिनेशन इज सो वेलकमिंग एट द मोमेंट. बहुत सारी डेस्टिनेशन जहाँ बच्चे बाहर पढ़ना चाहते हैं, अभी वहाँ ऑप्शन अवेलेबल नहीं है जहाँ वो बाहर जाके पढ़ सकें फेस टू फेस, वो वर्चुअली पढ़ रहे हैं. पर यूके एज अ डेस्टिनेशन इज़ वेलकमिंग. क्लासेस इन द सितंबर इनटेक इन दिस ईयर एज टोल्ड टू अस विल बी फेस टू फेस. सो स्टूडेंट्स हैव अ ग्रेट चांस टू गो टू यूके
and attend classes on campus face to face. That's really good. So, Kanchan, IDB kya university jo yahan England vich ne, Scotland, Wales, Northern Ireland, ethe unna de naal collaboration hai, partnered hai, aur kis tarah de naal university options available ne fir je choose karne hunda? See, IDP is associated with more than 90 plus universities across this. Okay. Agar apa gal kariye universities nu choose karan di, ते बेसिकली डिपेंड करता स्टूडेंट्स दिया अकेडमिक रिक्वायरमेंट्स से स्टूडेंट का की स्कोर है किस तरह की एजुकेशन चाहिए है मास्टर्स लैवल एजुकेशन देख रहा है या बैचलर्स लैवल देख रहा है बट उस तो इलावा नाल नाल कई बार स्टूडेंट्स की यह भी डिमांड होंगी है दे आर लुकिंग फॉर स्कॉलरशिप ऑप्शनस दे लुक फॉर द बजट ऑल्सो सो एनी थिंग स्टूडेंट वॉन्ट टू चूज दे कैन कम एंड डिस्कस सो इट कम्प्लीटली दे कैन यू नो डिस्कस विद देयर एक्सपर्ट्स ओके आई क्विकली एट अ पॉइंट जी We work with a very large variety of institutions. Hmm. We work with some of the best Russell Group universities. Okay. As part of our list of institutions, we work with some ancient universities, jo 400, 500, 600 saal purane institutions hain, and we also work with modern universities. Hmm. So we have an excellent bouquet of institutions we work with from UK, and I think be it a research-oriented program, be it a work-oriented thing. You just need to come and take an expert advice. Okay. So as you told, UK offers varied range of programs. काफी ज़्यादा options नहीं. So इस मुझे थोड़ा और elaborate करके सारे students में दस सको. देखिए program choice तो इस तरह से है कि when I look at a prospectus of a UK university, I at times get surprised. Okay. 200, 250, 300 programs की choice होती है students के पास to choose from in the masters area. Okay. So इस तरह के unique subjects हैं. Which you can really look at making a career into. Mm-hmm. So, एक बहुत wide variety of programs है and that leads to very specific career choices. Mm-hmm. Not only this, ये जो degree आप UK जाके हासिल करते हैं वो globally acceptable है, valid है. जैसे मैंने पहले भी कहा कि एक बहुत different experience है आपके लिए. So, बहुत सारी चीज़ें जो नई सीखने को मिलती हैं इस तरह के programs में. Plus, बहुत सारे institution आपको ये option देते हैं if you want to play with your program you can switch some bit of subjects here and there bring in new subjects and learn things which you are excited about or you want to know so that gives you a lot of flexibility within the system also and programs ki choice to bahut zyada hai I think it's a great place to look forward to learn things which are different and new and also a lot of things which are research based right so Kanchan ek hybrid or blended learning mode of teaching di bahut hun gal hundi hai is de bare kuch aur detail da sakde ho बेसिकली जो आप गल करिए हाइब्रिड मॉडल के उपर राइट तो स्टूडेंट्स लिए दोनों ऑप्शनस अवेलेबल है डिजिटल मोड ऑफ लर्निंग इज ऑलसो देयर प्लस ऑन कैंपस ऑप्शन इज ऑलसो देयर अगर अपन थोड़ा होर डिटेल्स अगर डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स लिए जो स्टूडेंट्स के कैश लैटर नहीं आ रहे या वीजाज के विच डिले है उन्होंने कोई भी टेंशन या पैनिक होने की जरूरत नहीं है वीजाज नहीं भी आ रहे वो ऑनलाइन क्लासेस अपनी ज्वाइन कर सकते हैं प्लस जो स्टूडेंट्स यूके ट्रैवल कर रहे हैं कल नू हो सकता है कोविड का फिर कोई प्रॉब्लम आ जाए या कोई भी प्रॉब्लम है दे ऑलसो हैव एन ऑप्शन फॉर ऑनलाइन स्टडीज देयर ऑलसो बाकी सब तो वधिया गल ये है कि एज पर द इंडियन टाइम जोन स्टूडेंट्स को लर्निंग ऑप्शन डिजिटल प्लेटफॉर्म अवेलेबल है अगर वो यूके दे विच है वो यूके दे टाइम जोन दे अकॉर्डिंगली उन्हां दी क्लासेस दी ऑप्शन अवेलेबल है ओके सो ये अवेलेबिलिटी है स्टूडेंट्स के कोल और इसका वो फायदा जड़ा है वो यकीनन चुक सकते हैं बिल्कुल सो ये डिस्कशन जड़ी है काफ़ी इनफॉर्मेटिव रही है और उम्मीद करते हैं कि जो तमाम विद्यार्थी जाना चाहते हैं यूके उन्होंने इस बहुत फायदा होएगा और सही प्लेटफॉर्म पर जाके वो टाइम से अप्लाई करना आई थिंक दैट इज़ द की कि तुम बिना टाइम वेस्ट किए एब्सोल्युटली बिल्कुल मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा बिकॉज पंजाब में वी हैव अ वेरी वाइड रीच और मैं चाहूँगा स्टूडेंट्स हमारे सभी ऑफिस में आकर के फिजिकली या वर्चुअली बिकॉज हमारे पास ऑफिस अमृतसर जलंधर लुधियाना चंडीगढ़ मोहाली बठिंडा मोगा इन सभी शहरों में ऑफिस हैं हमारे प्लस वर्चुअली हम लोग काउंसलिंग ऑफर कर रहे हैं इस समय तो अगर आप फिजिकली फेस टू फेस नहीं आना चाहते किसी वजह से आप हमारे वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे लॉग इन करके सेम एक्सपीरियंस आपको मिलेगा सेम सर्विस सेम सपोर्ट मिलेगी सो आई थिंक स्टूडेंट्स कैन टेक एडवांटेज ऑफ दैट सर्विस एज वेल ओके एंड प्लस अगर वो कोई अपॉइंटमेंट पर्टिकुलर डे दी भी फिक्स करना चाहते हैं आई डी पी का जो ऑफिस है मंडे टू सैटरडे तक वी वर्क ओके सो टाइमिंग्स आर 9 to 5:30 इफ दे आर कमिंग टू ऑफिस ऑल्सो एंड वर्चुअली इट इज द सेम टाइमिंग्स सो कंचन वर्चुअल काउंसलिंग तो स्टूडेंट्स कितों भी बैठ के ले ही सकते हैं लेकिन जो तुम्हारे ऑफिस किसी ने आना हो तो कितने तुम्हारे ऑफिस ने सो ऑल अक्रॉस पंजाब विच साढ़े 8 ऑफिस है चंडीगढ़ लुधियाना जलंधर अमृतसर पटियाला बठिंडा मोगा मोहाली
सो बिल्कुल काफ़ी इन्फॉर्मेटिव अज की डिस्कशन रही और उम्मीद करते हैं कि तमाम जो विद्यार्थी यूके जाना चाहते हैं अज की डिस्कशन तो काफ़ी उन्होंने फायदा होया होगा। बहुत बहुत थैंक यू साढ़े पंजाबियों के लिए, पंजाबी विद्यार्थियों लिए जो तुम तमाम जानकारी दी है उस PTC वालों असं तुम्हें टोकन ऑफ एप्रीसीएशन देना चाहेंगे। सो IDP स्टडी अब्रॉड एक्सपर्ट टॉक सीरीज के अज के इस एपीसोड बस इन्ना ही, अगले एपीसोड फिर हाजिर होवोंगे, तद तक के लिए धन्यवाद।